ओए बोट, मेरी बात सुन। मुझे पता है तो बोट है, इसलिए तू मेरे से नॉक हो गया। अगर रियल बंदा होता तो चल वो सब छोड़, मेरे को एक बात बता, तुम आते कहाँ से हो? नहीं मतलब हम मैच में आते भी नहीं है, मैच में नीचे आइलैंड पे उतरते भी नहीं है, तुम पहले से वहां पे मौजूद होते हो, गन्स तुम्हारे हाथ में होती है। और एक बात बताओ, तुम्हें यार ना तुम कभी जीतते हो, तुम्हें गाड़ी तुम्हें चलानी नहीं, तुमने खामखा पॉपुलेशन बढ़ा रखी, नहीं तुम्हारे बस का कुछ है भी है? मेरी बात सुना ढंग से तू, यार इधर उधर रेंगता जा रहा, आराम से मेरी बात सुन ले खड़ा होके। नहीं खड़ा तो चलो हो नहीं सकता, तू आराम से रुक के बात सुन ले। यार सुन नहीं रहा क्या तेरे को? तमीज नहीं है क्या तेरे को बिल्कुल भी? सुन नहीं रहा क्या तेरे को क्या बोल रहा मैं? इतनी देर से कुत्ते की तरह रेंगता जा इधर उधर।